हाय एवरीवन, हिंदी के व्यंजन पढ़ना सीख रहे हैं हम लोग और आज हम सिर्फ संयुक्त व्यंजन पढ़ेंगे। संयुक्त व्यंजन कितने होते हैं? गिनती में ये 4 होते हैं और कौन कौन से होते हैं ये हम करने वाले हैं। ये है क्ष, क्ष से क्ष, क्ष क्षत्रिय, क्ष क्षमा। ठीक है, पहला संयुक्त व्यंजन क्ष। दूसरा त्र, त और र से मिलके बनता है तो बना त्र। त और र की साउंड दोनों की आ रही, इसीलिए तो संयुक्त है, दो मिले ना, तो दो व्यंजनों के मिलने से बना त्र। त और र के मिलके त्र, साउंड इज त्र। त्र से क्या? त्रिशूल। और क्या होता है? त्र से त्रिभुज। देन नेक्स्ट ये देखिए आप कि संयुक्त व्यंजनों में ये भी होते हैं, 4 होते हैं ना, तो तीसरा कौन सा है? ज्ञ। ज्ञ से क्या हुआ? ज्ञान या ज्ञानी। ठीक है ना, ज्ञ ज्ञ, ज्ञानी और ज्ञान। और ये है श्र, श और र से मिलके बना तो बना श्र, दोनों के साउंड है श्र। श्र से क्या क्या हो सकता है? श्र श्रमिक, श्र श्रवण, श्र श्रम। आश्रम अगर हम कहें तो आ के बाद हम यही वाला श्र लिखेंगे। ठीक है, तो संयुक्त व्यंजन कितने हैं? 4 हैं। और संयुक्त क्यों कहा जाता है इन्हें? क्योंकि ये दो व्यंजनों के से मिलकर बनते हैं, इसलिए इन्हें संयुक्त व्यंजन कहा जाता है। ओके।